आपका दोस्त मुबशिर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आऊँ जिसके अंदर मैं रिव्यू कराऊँगा 2020 मॉडल 7 वीडियो चलेंगे। बहुत ही कम चली हुई है और बहुत ही कमाल की बाइक है। अभी मैं आपको वो रिव्यू करवाऊँगा। जो भाई मेरे चैनल पर भी मैं जो है अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया वो मुझे सब्सक्राइब कर दें, बेल के बटन पर हल्का सा पुश कर दें, जो कि तमाम आने वाली वीडियो मेरी आप इन तक पहुँच सकें। और जो भाई कमेंट्स में मुझसे कहेंगे रेट वगैरह और शो का पूछना चाहे तो वो भी पूछ सकते हैं। देखें ये है 2020 मॉडल 7 जो मैं आपको बता रहा था। ये देखें जी 20 का नंबर लगा हुआ है इसे। बिल्कुल नीट एंड क्लीन गाड़ी है, साफ बिल्कुल शीशा गाड़ी है। ये देखें देखें जी इसके इंजन में देखें ब्रांड न्यू गाड़ी है। ये देखें इसके टंगे डब्बे भी स्क्रैच लेस हैं। और ये देखें अब इसकी मैं आपको ढंग से भी चेक करवाता हूँ भाई। ये देखें जी ये इस बाइक के कस्टमर भी लगे हुए हैं, ये खड़े हैं, 2 कस्टमर हैं। ये बाइक देखने आए हैं। ये भाई इसका मांग रहे हैं 65,000 मांग रहे हैं। बिल्कुल न्यू गाड़ी है। ये देखें ध्यान से देखें। शीशा गाड़ी है। ये देखें साइड से टोटली जेन्युइन गाड़ी है, कोई करेंगे इससे पेंट वगैरह कोई नहीं है, टोटल जेन्युइन गाड़ी है। ये देखें इसके टैंक का भी फ्लैश लश गाड़ी है। ये देखें हैंडल से और इसका मीटर